सब्सक्राइब करें टेक्निकल एडी चैनल को और बेल आइकन को दबाएं हमारी हर टेक से रिलेटेड न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं अक्षय ढांडा आपका फिर से स्वागत करता हूं अपनी वीडियो में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हम यूट्यूब वीडियोज़ के लिए साउंड इफेक्ट कहाँ से ले सकते हैं। दोस्तों जैसे कि वीडियोज़ में अगर हम फनी वीडियोज़ बनाते हैं कुछ भी, ठीक है दोस्तों, जैसे आपको कोई भी साउंड इफेक्ट चाहिए, जैसे बच्चे के हंसते हुए की आवाज़ या गिलास फूटता उसकी आवाज़, ठीक है, बहुत सारे आपको साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे। तो ये बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है। तो मैं दोस्तों ये बताऊंगा आपको कि कैसे ले सकते हो, आप खुद यूट्यूब ही देगा, ठीक है। तो आप वीडियो को पूरा देखना। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों लाइक कर देना, और अगर चैनल पे नहीं हो ना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आने वाली वीडियोज आपको मिलती रहे। तो दोस्तों इसके लिए आप अपना यूट्यूब ओपन कर लेना और डेस्कटॉप साइट में कर लेना है, ठीक है। अगर आपके पास लैपटॉप है तो आप लैपटॉप पे ऑन कर लेना, ठीक है। नहीं तो आप मोबाइल के अंदर आना और डेस्कटॉप साइज में कर लेना, और फिर दोस्तों आप क्रिएट पे क्लिक करना, ठीक है। तो दोस्तों क्रिएट पे करने के बाद ऑडियो लाइब्रेरी जो है इसकी ओपन हो जाएगी। लेकिन इसमें जो आपको दोस्तों बैकग्राउंड म्यूजिक मिल जाएगा बहुत अच्छा, इसके बारे में मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी। लेकिन दोस्तों अब हम साउंड इफेक्ट की बात करेंगे, ठीक है। तो आप इस पर क्लिक करना है यार, ठीक है, साउंड इफेक्ट। तो यहाँ पर आपको बस इफेक्ट मिलेंगे, यहाँ पर बैकग्राउंड म्यूजिक नहीं मिलेगा, ठीक है। अब आपको सिर्फ देखो इफेक्ट मिल जाएंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर अब प्ले करके दिखाता हूँ आपको। तो दोस्तों ये कुछ है मैंने जो आपको दिखाऊंगा, तो वीडियो बहुत लंबी बन जाएगी, आप खुद इसमें देख लेना, ठीक है। आपको बहुत सारे मिल जाएंगे इसमें। देखो मैं दिखाता हूँ, देखो बॉडी इन कार, बोतल क्रैक, ठीक है, बहुत सारे मिल जाएंगे। आप नीचे जाते जाओगे और मिलते जाएंगे। अभी तक तो ये सोचो आप सी के ही चल रहे हैं, ठीक है। ये देखो सी, ठीक है। इसके बाद डी आएगा, फिर बहुत सारे आपको इसमें मिल जाएंगे, ठीक है। बच्चे के रोते हुए के भी आप इसमें ढूंढ लेना जैसी आपको जरूरत है, ठीक है। जैसे लिखा होता है डोर क्लोज, ठीक है, ड्रिल। तो आपको इसमें ना बहुत सारे इफेक्ट मिल जाएंगे जो आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगे, ठीक है। या आप वीडियो बनाते हो, वीडियो के बीच में आप कुछ चाहते हो कि फनी कुछ भी, ठीक है, साउंड आती रहे, तो दोस्तों आप यहाँ से कर सकते हो। और ये बिल्कुल कॉपीराइट फ्री है, यहाँ पर आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था। उम्मीद आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और ये एक बार ट्राई जरूर करना अगर आपको जरूरत हो इसकी। तो दोस्तों मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और दोस्तों अगर चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहे।